Record. Participant. Yes, there you are. So, yes, I was doing what, you know? I was doing chapter of mechanical properties of solids. सबसे पहले मैंने बताया all bodies undergo change in shape, size or both. And that is called deformation. And applied force is called deforming force. Some smart body, what they do? They regain their original dimension the moment deforming forces are removed. Such bodies are called elastic. And there are some bodies which retain their altered dimension even when the deforming forces are removed. Such bodies are called plastic. Then हमने देखा था definition of elasticity, definition of plasticity. फिर हमने देखा था what is restoring force. हमने देखा था what is restoring force. Then हमने restoring force के बाद देखा था what is stress. Stress was force upon area. Which force? Anyone? Which force? Conan, which force? Conan Qureshi. The restoring force. That is right. Restoring force. And which area? Area over which the deforming force is applied. And then humne dekha tha strain. It is nothing but ratio of change in dimension to the mass. Strain kya tha? Mass strain kya tha? Strain. Sir, ratio of change in dimension to the original dimension. That's right. और उसके बाद हमने देखा था what are different types of strain. There were three types of strain depending on length, volume and shape. पहला था tensile or longitudinal strain. The strain corresponding to change in length is called this. इसका answer था it is depending on the ratio of change in length to the original length. Then volume or bulk strain. The strain corresponding to change in volume is called volume or bulk strain. It is depending on the ratio of change in volume to the original volume. मैं लिखना बाकी था ना शायद कि लिख दिया था क्या किया था आपने लिखा था कि बाकी था definition बाकी है हाँ तो definition में लिखो it is defined as the ratio of change in volume to the original volume. Change in volume to the original volume. Okay. इसके बाद में थर्ड लिखो थर्ड डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रेन में थर्ड स्ट्रेन इज शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेन शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेन shear or tangential strain. All right. इसमें एक लाइन लिखो the strain corresponding to क्या लिखाऊंगा anyone can tell me क्या लिखाऊंगा इसमें what will I make you write anyone strain corresponding to change in shape is called shear or tangential strain. The strain corresponding to change in shape is called shear or tangential strain. अबे ना सुनो इसकी डेफिनेशन ऐसे नहीं हो सकती है कि इट डिपेंड ऑन द रेशियो ऑफ चेंज इन शेप टू द ओरिजिनल शेप ऐसा नहीं होगा चेंज इन शेप टू द ओरिजिनल शेप नहीं होगा इसके लिए क्या करो आप लोग एक डायग्राम ड्रॉ करो जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं प्लीज ड्रॉ अलॉन्ग विद मी Please draw this diagram. एक rectangular block है A B C D. A B C D. All right, एक rectangular. उसके ऊपर एक हमने tangential force apply किया है. Force when it is applied parallel to the surface, तो उसको बोलते हैं tangential force. अगर ऐसे normally मारते हैं ना ऐसे ऊपर से, तो उसको बोलते हैं normal force. Now the block will get twisted and we'll assume the shape
A dash, B dash, C D. This angle is theta. This angle is theta. This is DL. Lateral displacement of a layer. And this distance is L. ये डायग्राम बना सभी लोग बनाया डायग्राम क्या आपने बनाया डायग्राम बच्चे लोग प्यारे बच्चों ओके अब है ना अच्छा मैंने इसको ये नहीं किया पिन नहीं किया एक मिनट है इसको पिन करना पड़ेगा मुझे पिन अब ये पार्ट जाएगा नहीं कभी भी ओके तो यू नो दिस इज द डायग्राम एक बार सुनो ध्यान से एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है ए बी सी डी हूज बेस डीसी इज फिक्स्ड And a tangential force F is applied to the upper surface as a tangential force applied here. Or you know elastic material. We're talking of elastic material. So क्या होगा? A will shift to A dash, B will shift to B dash, और ये fix करके रखा है. CD will remain as it is. So the lateral shift is DL. इसका भी lateral shift DL. और ये L. Please note, we are dealing with elastic bodies throughout the chapter, in which force आएगा. तो बॉडीज के अंदर डिफॉर्मेशन होगी फोर्स जाएगा तो दिस डिफॉर्मेशन विल डिसअपीयर अगेन कम बैक एंड लेट मी टेल यू इट हैपेंस वेरी वेरी माइन्यूट एकदम जरा सा डीएल होगा डीएल की वैल्यू बहुत छोटी होगी लेकिन बहुत छोटी दिखाऊंगा तो तुमको समझ में नहीं आएगा बोलेगा क्या सर इतना छोटा इसलिए दिखाया बड़ा है एक्चुअली इट इज वेरी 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 स्मॉल तो क्या होगा शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेन इज व्हाट यू नो शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेन Is nothing but lateral displacement of any layer. Lateral displacement of any layer to its distance from the fixed layer. Its distance from fixed layer. And that is equal to what? DL upon L. DL upon L. But you know, from figure, can you see tan theta? From figure, tan theta is also DL upon L. All right. Therefore, what is shear strain? Therefore, shear strain equal to tan theta. But since theta is very small, theta is large or small? Theta is large or small? Theta बड़ा है कि छोटा है? Since theta is very small. Therefore, tan theta is approximately equal to theta, equal to, and therefore, shear strain equal to theta equal to angle of twist. Shear strain equal to theta equal to angle of twist. एक बार फिर से सुनो. एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक एबीसीडी उसका बेस डीसी फिक्स्ड एंड व्हिच फोर्स एफएन कौन सा फोर्स बोलते हैं उसको जो पैरेलल टू द सरफेस अप्लाई करते हैं उसका नाम क्या है एनीवन क्या बोलते हैं भार्गेश भार्गेश यस सर क्या बोलते हैं इस फोर्स को ऐसे जो पैरेलल टू द सरफेस अप्लाई करते हैं उसको उसको बोलते हैं टेंजेंशियल फोर्स क्या बोलते हैं Tangential और कभी कभी shear force भी बोलते हैं is applied so that A goes to A dash B goes to B dash this distance is DL this distance is L so shear strain is defined as lateral displacement of any layer to its distance from the fixed layer that is DL upon L shape change हो गया ना पहले rectangular shape था अब parallelogram हो गया can you see shape has changed from what to what from what to what rectangular to parallelogram
इसलिए इसको शियर बोलेंगे. बट फ्रॉम फिगर 10 थीटा इज आल्सो ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट दैट इज dl / l. बट एक मैथ्स की एक प्रॉपर्टी है ध्यान रखना, ये आपको मैथ्स वाले सर बताएंगे, जब भी थीटा बहुत बहुत छोटा होता है तो tan थीटा के अंदर भी रहता है थीटा. ये आपको अभी फिलहाल डायरेक्टली टेक इट फॉर ग्रांटेड बट मैथ्स में समझ में आएगा. Therefore, shear strain equal to theta equal to angle of twist. मैं बोलता हूँ लिखते जाओ, ऐसा लिखो, referring to figure, suppose the base DC of a solid block, ABCD is fixed, and a tangential force is applied to the upper surface AB. Then the block gets twisted. And when equilibrium is reached, it will assume the shape A dash B dash C D. A dash B dash C D. Then the shear strain can be defined as. और फिर टाइटल लिखो डेफिनेशन. डेफिनेशन लिखो, इसमें लिखो इट इज डिफाइंड एज the ratio of lateral displacement of any layer to its distance from fixed layer. Therefore, ये कॉपी कर रहे हैं, पूरा का पूरा यहाँ से कॉपी करो यहाँ तक. Sir, to its distance. हाँ, क्या? Sir, of any layer to its distance. From fixed layer. To its distance from fixed layer. And then कॉपी करो यहाँ से लेके यहाँ तक, as it is. All right. Is this clear? Copy kiya yahan tak beta? Yes, sir. Okay, iske baad main likho. What are different types of stress?
What are different types of stress? कॉपी किया ना इतना ये मिटा दो बच्चों ये मिटा दो ओके व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रेस इधर भी है ना एग्जैक्टली सेम नाम वी कम अक्रॉस वी कम अक्रॉस थ्री टाइप्स ऑफ स्ट्रेस पहला वाला कौन सा टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस दूसरा वॉल्यूम और बाई स्ट्रेस और तीसरा शियर और टेंजेंशियल एग्जैक्टली सेम नाम खाली स्ट्रेन के बदले स्ट्रेस द स्ट्रेस करेस्पॉन्डिंग टू चेंज इन लेंथ इज कॉल्ड Tensile or longitudinal stress. The stress corresponding to change in volume is called volume or dusra naam kya uska? Hussein, dusra naam kya? Bulk stress, that's right. Or stress corresponding to change in shape is called kya hoga naam batao? Vidhi? Vidhi? So, shear stress. Shear or tangential stress. Shear or tangential stress. Kisa no, sabse pehla. पहले हम लोग देखते हैं व्हाट इज टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस रिमेंबर स्ट्रेस क्या है बेसिकली व्हाट अपॉन व्हाट एनीवन कैन टेल मी जीतू स्ट्रेस इज न्यूमरेटर में क्या होता है डिनोमिनेटर में क्या होता है कोई भी स्ट्रेस हो रहे दो स्ट्रेस में न्यूमरेटर में क्या होता है डिनोमिनेटर में क्या होता है जैसे स्ट्रेन में फोर्स अपॉन एरिया दैट्स लवली अब सुनो इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द लेंथ ऑफ अ बॉडी ये फोर्स का मेन पर्पस क्या है टू चेंज द लेंथ ऑफ द बॉडी देन द नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस एकदम इजी इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द लेंथ ऑफ अ बॉडी देन नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस एक बार और बोलो लास्ट इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द लेंथ ऑफ अ बॉडी देन द नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस इसको कौन रिपीट करेगा मुझे आफिफ रिपीट कर सर इफ अ फोर्स इज अप्लाइड एंड द लेंथ इज चेंज्ड देन द फोर्स इज कॉल्ड टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस वेरी बैड आंसर वेरी बैड देन द फोर्स इज नॉट गुड देन द नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड चलो लिखो ऐसे लिखो द स्ट्रेस करेस्पॉन्डिंग टू चेंज इन लेंथ इज कॉल्ड द स्ट्रेस करेस्पॉन्डिंग टू चेंज इन लेंथ इज कॉल्ड टेंसाइल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस ऑफ इट टाइटल लिखो डेफिनेशन इसमें लिखो इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द लेंथ ऑफ अ बॉडी then the normal force per unit area is called tensile stress and iske baad likha tensile stress equal to F upon A सेकेंड नाम क्या दो ओम मिस्त्री व्हाट इज सेकेंड नेम आई शुड गिव इसका नाम क्या दो ओम ओम का माइक हमेशा ही खराब रहता है कोनन कुरेशी कोनन हाँ सर नाम क्या दो इसका सेकेंड नाम क्या दो
बोलो बोलो अरे सिंपल वॉल्यूम और बल स्ट्रेस वॉल्यूम और बल स्ट्रेस टाइटल इक्वल्स वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस इसमें लिखो द स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू द स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू चेंज इन वॉल्यूम इज कॉल्ड वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस इज कॉल्ड वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस इसमें देखो अभी क्या आई एम गोइंग टू आस्क बी क्लियर आई एम मेकिंग इट क्लियर इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द वॉल्यूम ऑफ अ बॉडी इफ अ फोर्स इज अप्लाइड सो एज टू चेंज द वॉल्यूम ऑफ अ बॉडी देन द नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस कौन बोलेगा हुसैन बोल जरा यही बात इफ अ फोर्स इज अप्लाइड नहीं नॉर्मल फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस इतना लिखो चलो पहले ऐसा लिखो द स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू चेंज इन वॉल्यूम इज कॉल्ड वॉल्यूम और बल्क स्ट्रेस पहले इतना लिखो द स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू द स्ट्रेस करस्पॉन्डिंग टू चेंज इन वॉल्यूम is called volume or bulk stress is called volume or bulk stress aur fir likho definition likho if a force is applied So as to change the volume of a body. If a force is applied, so as to change the volume of a body. Then the normal force per unit area. Then the normal force per unit area is called. Normal force per unit area is called. Volume or bulk stress is called volume or bulk stress. अभी ना मुझे एक बात बताओ देखो ये वर्ड कौन बोलेगा क्लास में आई वॉन्ट टू सी सपोज ये एक स्फीयर है एंड इफ आई वॉन्ट टू चेंज द वॉल्यूम आई वॉन्ट टू चेंज द वर्ड टेल मी वन थिंग क्या मैं एक फोर्स अप्लाई करके हो सकता है कि मुझे सब तरफ से फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा ऐसे दबाना पड़ेगा ऐसे अगर मुझे इसकी वॉल्यूम कम करनी है तो डायरेक्टली मुझे चारों ओर से दबाना पड़ेगा तब वॉल्यूम कम हो जाएगी इसकी टेल मी एग्री यू एग्री एक्चुअली एनीबडी कैन टेल मी फोर्स अपॉन एरिया इज आल्सो व्हाट क्या मैं अप्लाई कर रहा हूं इसके ऊपर फोर्स के बदले क्या वर्ड यूज करूं क्या मैं अप्लाई कर रहा हूं सो दैट वॉल्यूम कम हो रही है एनीवन फोर्स अपॉन एरिया मैंने कल बताया था एक और चीज होती है सो प्रेशर That's right. Remember, changes in volume can be produced by increasing or decreasing the pressure. If you increase the pressure, volume will decrease. If you decrease the pressure, volume will increase. And pressure is what? Force upon area. So, ये बहुत important line है इसमें. तो यहाँ पे लिखो इसके बाद में. The changes in volume are produced by Changes in volume are produced by increasing or decreasing the pressure. Changes in volume are produced by increasing or decreasing the pressure. If dp is the change in pressure
then volume stress equal to dp. Therefore, volume stress equal to dp. And number three is what? Three ka naam batao. Prisha, what must be the name of third stress? Prisha. Jitu. So shear or tangential stress. That is right. Likho shear or tangential stress. अच्छा मुझे बताओ ये करिस्पॉन्ड टू व्हाट द स्ट्रेस करिस्पॉन्डिंग टू चेंज इन व्हाट इज कॉल्ड शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेस एनीवन करिस्पॉन्डिंग टू चेंज इन शेप दैट्स राइट पहले ये लाइन लिख डालो द स्ट्रेस करिस्पॉन्डिंग टू चेंज इन शेप द स्ट्रेस करिस्पॉन्डिंग टू चेंज इन शेप इज कॉल्ड The stress corresponding to change in shape is called shear or tangential stress. Is called shear or tangential stress. Is called shear or tangential stress. अच्छा मुझे एक कोई बताएगा मुझे ये कौन बताएगा ये वाला डायग्राम भी वापस ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है इस फोर्स को क्या बोलते हैं कौन सा फोर्स बोलते हैं लैटिट्यूडनल फोर्स नो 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 लॉन्जिट्यूडनल नहीं सर टेंजेंशियल टेंजेंशियल रिमेंबर टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई करने से चेंज क्या होता है क्या चेंज होता है शेप चेंज होता है दैट इज राइट तो सुनो इफ अ फोर्स इज अप्लाइड टेंजेंशियली First we change the shape of our body. Then the tangential force per unit area is called as shear or tangential stress. Ekdam easy. Ek bar fir se. If a force is applied tangentially so as to change the shape of a body, then the tangential force per unit area is called shear or tangential stress. Mujhe ye answer. देगा कौन कोनन बोली आंसर कोनन कुरेशी सर द टेंजेंशियल फोर्स अप्लाइड ऑन एन ऑब्जेक्ट टू चेंज इट शेप आगे क्या था द फोर्स पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड टेंजेंशियल स्ट्रेस देन द फोर्स के बदले टेंजेंशियल फोर्स पर यूनिट एरिया इट वाज अ गुड आंसर कोनन वेरी गुड ऐसा लिखो चलो सब लोग लिखो पहले लिखा स्ट्रेस करेस्पॉन्डिंग टू चेंज इन शेप इज कॉल्ड शियर और टेंजेंशियल स्ट्रेस ये लिखा आपने ये ऑलरेडी लिखा कि yes, उसके बाद में टाइटल लिखो डेफिनेशन और इसमें लिखो इफ अ फोर्स इज अप्लाइड टेंजेंशियली सो एज टू चेंज द शेप ऑफ अ बॉडी सो एज टू चेंज द shape of a body then tangential force per unit area tangential force per unit area is called shear stress and therefore shear stress equal to F by A. I hope that's clear. Ye copy kar lo, therefore shear stress equal to F by A. Therefore, shear stress equal to F by A. अब मैंने टेबल बनाता हूँ मैं जरा इसको टेबल को कौन बनाएगा मुझे हेल्प करेगा स्ट्रेस स्ट्रेन
कौन मुझे हेल्प करेगा? ये था टेंसाइल और लॉन्गिट्यूडिनल, दूसरा था वॉल्यूम और बल्क, तीसरा था शियर और टेंजेंशियल। ये क्या है? ये था एफ बाय ए, ये था डीपी, ये था छोटा एल बाय मोटा एल, ये था डीवी बाय वी, ये था एफ बाय ए, और ये था थीटा। ये कॉपी कर लो, लैटरल डिस्प्लेसमेंट ऑफ एनी लेयर टू इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द फिक्स्ड लेयर, फिक्स्ड लेयर। कॉपी किया ही है? ये रह गया, यही कॉपी किया सभी ने? बोलो प्यारे बच्चों, स्टूडेंट्स हैव यू कॉपीड? हुसैन कॉपी किया? यस सर। ओके, इसके बाद में लिखो अगले टाइटल, व्हाट इज इलास्टिक लिमिट? व्हाट इज इलास्टिक लिमिट? व्हाट इज इलास्टिक लिमिट? What is elastic limit? अच्छा मुझे एक बार बताओ, इलास्टिक लिमिट समझने के लिए मुझे एक बार बताओ, when a body is said to be elastic, anyone? Anyone, when a body is said to be elastic? So when deforming force is applied and so when the deforms back to its original shape. That is right, lovely answer, Jitu, I appreciate. अच्छा Tell me, when a body is said to be not elastic, elastic नहीं होती body? So when deforming force is applied and when deforming force is removed, the object do not come back to its original state. That's right. अब मैंने एक line बताई थी आपको, कोई भी body perfectly elastic नहीं होती. There are certain bodies which are more elastic and there are certain bodies which are more plastic. But perfectly elastic body होना तो possible ही नहीं है. अब मेरी बात सुनो. इसका मतलब जीतू की एक बात से, जीतू बहुत अच्छा आंसर दिया तुमने, मुझे एक बात बताओ, सपोज मैंने एक रबर बैंड लिया ऑफ सर्टेन लेंथ एल, चलो कुछ वैल्यू लेता हूँ, लेट अस से एल इक्वल टू 15 सेंटीमीटर लंबा एक रबर बैंड लिया, रबर बैंड 15 सेंटीमीटर लंबा, लटका दिया उसको, मस्त स्ट्रेट है, फिर मैंने ना नीचे से खींचती हूँ तो इसको समझो एक सेंटीमीटर खींचा मैंने, एक सेंटीमीटर, तो ये यहाँ पे आया, बट ये 1 सेंटीमीटर इज परमानेंट डिफॉर्मेशन और टेंपरेरी डिफॉर्मेशन, खाली इतना बोलो, टेंपरेरी डिफॉर्मेशन। ये रबर बोल रहा होगा कि ये फोर्स को जो खींच रहा है ना इसको, इसको बोल रहा होगा कि तू जब हटेगा तो मैं वापस से इधर आ जाऊंगा, दैट मींस बॉडी इज इलास्टिक, अप टू 1 सेंटीमीटर खींचने में बॉडी इज इलास्टिक। फिर मैंने क्या किया, इसको खींचा 2 सेंटीमीटर, अगेन बॉडी का स्ट्रेन बढ़ गया है, लेकिन बॉडी रबर बोल रहा है कि तू हटेगा तो मैं वापस आ जाऊंगा, फिर वापस आ जाता है, फिर 2.2 पे भी वापस, 2.3 सेंटीमीटर, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, हर एक पे वापस आ रहा है। सडनली व्हेन आई मेक लेट अस से 2.9 सेंटीमीटर खींच डाला उसको, कितना 2.9 सेंटीमीटर खींचाई, फिर छोड़ा तो क्या हुआ मालूम है, ये 115 के बदले यहाँ पे 0.1 सेंटीमीटर का इसकी लंबाई गई नहीं, लास्ट तक आखिर नया लेंथ हो गया उसका 15.1 सेंटीमीटर, वायर की लंबाई बढ़ गई। 0.1 सेंटीमीटर का नाम क्या दूं? Anyone in the class can tell me, ये जो 0.1 सेंटीमीटर जा ही नहीं रहा है, बढ़ गया परमानेंटली, इसका नाम क्या दूं? Who will tell me the proper name for this? इसका नाम क्या दूं कि जो अभी वापस
ओरिजिनल नहीं हुआ, वापस बॉडी कुड नॉट रिगेन इट्स ओरिजिनल डायमेंशन. बहुत अच्छा नाम है इसके. चलो एक हिंट देता हूं, परमानेंट. आगे परमानेंट, परमानेंट शेप. नो शेप तो नहीं आएगा, परमानेंट शेप नहीं आएगा. ये क्या होती है जो परमानेंट इलास्टिसिटी, लेकिन जो खिंचाई होती है बॉडी की, जो चेंज इन डायमेंशन होता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग फिजिक्स में? क्या बोलते हैं उसको फिजिक्स में, चेंज इन डायमेंशन को क्या बोलते हैं? पहले लेक्चर में बोला था मैंने, द बॉडी अंडर गो चेंज इन शेप और साइज, बोथ आर कॉल्ड व्हाट? बोलो यार. इट इज वन दैट्स राइट. तो इसका नाम बोलेंगे परमानेंट डिफॉर्मेशन. इसको क्या बोलेंगे? परमानेंट डिफॉर्मेशन. 0.1 सेंटीमीटर टेम्परेरी डिफॉर्मेशन थोड़ी है. हटा दिया, फोर्स हटा दिया, सब कर दिया, फिर भी जाया नहीं रहा. तो रिमेंबर, जैसे ही बॉडी के अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन आया, we say that body has crossed the elastic limit. Body has crossed which limit? Elastic limit. Elastic limit cross हुई, उसका पता कैसे चलता है? जैसे ही बॉडी के अंदर क्या आ जाता है, कोनन क्या आ जाता है बॉडी के अंदर, को हम लोग बोलते हैं भाई इसकी इलास्टिक लिमिट तो खत्म हो गई. कोनन, द मोमेंट बॉडी डेवलप्स व्हाट वी से हुसैन जी, परमानेंट डिफॉर्मेशन. That is right. That is right. So remember, इसकी definition क्या होगी हमारे में? इसका ये बहुत important है. The maximum stress, the max.